गाइस आज से काफी टाइम पहले टाइटेनियम आर्मी ने मुझसे एक डिमांड रखी थी कि भैया आप क्या करो, आप एक ऐसी आरसी कार लेके आओ जो कि टाइटेनियम आर्मी के लेवल की हो, लेकिन साथ ही साथ वो गाड़ी बैटरी से नहीं बल्कि पेट्रोल से चलती हो। जी हाँ गाइस, हालांकि काफी लोग तो पहले से ही जानते हैं, जो नहीं जानते उनको मैं बता दूं कि इससे पहले हमने एक टाइटेनियम आर्मी के लेवल की आरसी कार बनाई थी, जिसके अंदर हमने एक बड़ी किंग साइज मर्सिडीज को ही रिमोट कंट्रोल बना दिया था। जिसने वो वीडियो नहीं देखी नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। लेकिन हाँ, वो एक अलग चीज है, वो टॉय नहीं है, टॉय टॉय होता है। तो हमने क्या किया, हमने पूरे भारत के अंदर रिसर्च की, पूरे भारत के अंदर जगह जगह पे पता किया कि कोई ऐसी गाड़ी मिल जाए, लेकिन नहीं मिल रही थी यार। ऐसी गाड़ी सिर्फ बाहर ही मिलती है। अबे 3 लाख की है ये। इतने झूठ मारूंगा।